हम तो चीज ही ऐसी है दोस्त, जिसे लोग देखते ही कहते हैं। बता दो। ये गाड़ी में ठोक के दे रही हूँ। वैसे मेरी में कोई खराबी दिख रही है क्या आपको? नहीं कोई खराबी नहीं बस है आपके मैं अंदर। डिवोर्सी तो हूँ। लड़के को जो चीज चाहिए ना वो मेरे अंदर फूट फूट के भरी है। लड़कियों इतना घमंड मत दिखाया करो खुद पे। लड़की है ना ओयो में ले जाके 2 मिनट में घमंड तोड़ देते हैं।